صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك عطوا وتمتعه فيها طويلا يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي وكروب المؤمنين بحق أخيك الحسين يا أبا الفضل العباس عليه السلام بار الله صفي أعظم زور قبول فرما الہی آمین میرا کریم اللہ بانی مجلس میرے پیارے بھائی دی عظیم محنت قبول ہوئے میرا مالک تمام حاضرین دی حاضری زاکرین علماء دی پڑھائی جڑے پڑھ گئے جنہیں بعد اچ پڑھنے میں نہ چیز سمیت مالک نوکری قبول فرما مرومین دے درجات بلند فرما تمام دعاؤں تو اہم تر دعا سارے وارث امام زمن دا جلدی ظہور فرما جڑے منظوری چاہتے ہو صلوات اچھی آواز بارے دی کر اچھی صلوات وقت امام دی ظہور و سلامتی واسطے بھی اچھی صلوات خوش نصیب او بندہ جندا علی امام ہے بڑی بات آئی ہے کہ صفی ازا نصیب ہے اے ممبر نصیب ہے ورنہ ساریاں اوقاتاں کیا ساریاں مجالاں کیا انہاں دا ذاکر صداونا یا لوگاں دا اعلان کرنا جنہاں دا ذاکر آپ اللہ ہوئے مالک سلامت رکھے بابا جی بہت کمال ذاکر پڑھ گئے بہت کمال ذاکر موجود لیکن ایک کمال تے القابات تے لمبیاں چوڑیاں اے لسٹاں القابات دیاں اے مالکاں دی نسبت دی وجہ تو کوئی پرواز کردا ہوئے اڑدا ہوئے مجال دی جائے جویں جویں وقت اگے جا رہے ہیں ذمہ داریاں ودھ رہی ہیں ہن صرف مقامی بندے نہیں سنتے ہن کائنات ویکھ ہی رہی ہے کائنات سنی رہی ہے جیسے جیسے حالات تھوڑے سامنے الحمدللہ کچھ شعور مزید بیدار ہو رہے ہیں اور ریکویسٹ ہے ایز ایک پرانا مدخان اس دوتے مزید تھوڑا جا آپ اسے رابطے کر رکھو جب تک آپ اسے ازاداران بانیان اس چیز تے فوکس میں کرے سو تے نیت کوئی نو کوئی ایسی بات سامنے آن دی ہے جڑی ساڑی اس قوم دی شایان شان نہیں مالک سانو توفیق دے وے کہ مالک دا ذکر اویں کروں جویں سین چاندی ہے بابا اپنا آپ مناون تے تھے اسا نہیں نہ آنا گداگری ہے مالک دا ذکر کرنا ہے 42 سالا میں کی دی نوکری تیرے سامنے فقط ذکر کیتا ہے سوچے کبھی دی بات دا اثر لیا ہی نہیں تو میں بھی تک اداگری کر رہا ہوں مالک سنو توفیق دے وے مالک سنو سلامت رکھے کالک بہت بڑی ہستی دا یوم گزرے بس یہی ایک میسج درد دل آئی او میں پیش کر چھوڑا تے باقی مولا خیر کرے سن کچھ ایک میٹنگ دا بھی ارادہ ہے عزادار زاکرین سارے مل کے جڑی جڑی آخر بابا خاکی ہیں بشر ہیں ثاقب جعفری صاحب غلطیاں کوتاہیاں سانو تسلیم کرنی چاہیے ہیں سارے تے انہوں نے کور کرنا انہوں نے بہتر کرنا یہ بھی سارے ذمہ داریاں شامل ہیں تا سطر پیش کرتا رکھتا ہے رکھتا ہے جو بھی بغض محمد کی آل سے جنت کو وہ نکال دے خواب و خیال سے
जिंदगी होगी। बाबा कोई ना कोई हदीस विच बोल रही होंदी है, ये मजाज दी शायरी तो नहीं ना, इहदे विच कोई ना कोई आयत बोल रही होंदी है। मैं हदीस पढ़ी है किबला कि जन्नत को वो निकाल के, प्रैक्टिकल वंजन तो दूर दी गल, जन्नत को वो निकाल दे, इतने बड़े शहर की मौजूदगी 34 पढ़ुआ, निकाल दे खाबो ख्याल से, और इस्लाम की हुई है हकीकत में परवरिश, इमरान के लहू से खदीजा के माल से। जिन्हां लोगों नाल असां पढ़िया बाबा रतवाल बादशाह माले दर्जात बुलंद करने, कल परसों भी उन्होंने एक दो क्लिप बड़े कमाल दिल च लहर उठीं, दर्जात बुलंद उन्होंने मेरे उस्ताद बाबा रियासी जनोच वाले बाबा रतवाल सारी एक लंबी लिस्ट टुर गई, ते रामणा असां भी नहीं। बाबा ठत्ती वाले दा मशहूर जुमला फरमाने, असां नहा से ते जिक्र हाई नालायन पीर, जिक्र तो चलने बाबा कोई सारी मुखबरी तो नहीं तकी बादशाह, जिक्र तो चलने लेकिन इस रंग च असां अपनी नौकरी करूं के चार बंदे आखन के शबीर दा नौकर है। मंजूर बेग मरू मादे नौ के इस घर दी हर मजदूर खदीजा है, ताँ कुदरती एक नाजम शबान इस पीर जी एक दो मौका ते इकट्ठो है, जिस नाच जनाब ने तो सुनी है लेकिन इस अस्थान ते बड़ा ए भी दिल खुश होया है। ज़ेन अक्सर आता है कि यार जितना बड़ा अस्थान है तो एदी तौसी होनी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ही दिल खुश हो रहा है, खूबसूरत एक निजाम बन रहा है, मालिक जल्द अज जल्द इस तकमील ते पहुंचा दे। ता एक मौजू शबान दा मौजू है, एक नुक्ता ज़हन च कि हर बीबी इस वेड़े दी बतूल भी है खदीजा भी है। ता मेरी खुशकिस्मती कि भाई साहब मालिक ने बड़ा ही खूबसूरत कलम अता किया है, और पिंडी पट्टिया का बाकी जरा बता शहर नहीं भी तो सुन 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 के वो कह ना कह मंजिल से वो मौजूद बैठे है। जरा मौजू में पहले अनाउंस नहीं करता कि एक केड़ी बीबी है, मैं शुरू कर सा कलम का सफर उसी चलो थासी ओ हुसैनियत रोजेदारो अल्लाह नबी के प्यारो हो, और पीर जी नहीं जड़ा लफ्ज इथे सूट पे करे ना आधे तार जाते लेकिन इथे उस लफ्ज का मजा ही बड़ा सी के रोजेदारो अल्लाह नबी के प्यारो और जन्नत के हकदारो। हाँ क्या बात है, जरा कलम का सफर वेखे
हुसैनियत की हकीकत अली की बेटी है। रदीफ दाता खुद कराए, रदीफ अली की बेटी है, शाला अली की बेटी राजी हो, सही मेहरबानी, अल्हम्दुलिल्लाह। जिंदगी दराज हमने उन लफ्ज़ हकीकत भी बड़ा डूबा लफ्ज़ है जना पहली सतर है ये बरीकियां समझे मिल जना पहली सतर है ची ये ना वजनी लफ्ज़ आ बन जाए बट अगला सफर बड़ा नाजुक बन में दे और हुसैनियत की हकीकत और अगला सफर अगली पौड़ी पे मैं कदम रखा मैं तन्हा ना छोड़े हुसैनियत की हकीकत अली की बेटी है। हुसैनियत की हकीकत अली की बेटी है। हुसैनियत की हकीकत अली की बेटी है। हुसैनियत की हकीकत हकीकत तू अगला स्टेप खुदा के दीन की जरूरत अली की बेटी। हकीकत अली की बेटी दीन की जरूरत। अच्छा उलमा रसे में मैं नज़ूल कुरान का महीना रमजान शरीफ सामे कुरान के नज़ूल का महीना या महीना जड़ा जारी है नज़ूल कुरान दा ताल्लुक त्राई दफा जो मैं जुमला दोहराया है वजह जरा शेर दी परीकी रमजान शरीफ नज़ूल कुरान लेकिन शबान च के होया जरा ए भी नुक्ता वेखे कुरान ते जरूरी नहीं जाकर रोक तो सुनल दाद बतावे भाई इन लोगों की क्या बात है मेरे मालकां दे सोने सोने जिक्र की क्या बात है भाई पूरा इलाका बल्कि पूरे मुल्क दे चेहरे हकीकत अली की बेटी जरूरत अली की बेटी उसी कुरान की आया। अच्छा नालन पीर उन्हें एक अजीब एक रब थे मौजू है अली की बेटी लेकिन जरा हुण शेर है एदे विच एदी बिस्मिल्लाह एदी इब्तिदा अली की बेटी नहीं इब्तिदा उसी अली के बेटे ते इख्तितामिया उसी अली की बेटी जरा संगम दा जरा पिछले जबानी या खलो तो ए बाबी जरा शामिल हो सो अली की तो जीनत अली
सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मियां शान जी और के हां मसला चूंकि तू सही ना बड़ी किया ते बड़े अच्छे तबसरे कर रहे हो रदीफ ता है अली की बेटी लेकिन जरा शेर दा संगम देखो नियाज़े हुसैन एक लिए कमरान लिख दिता है चलो बाद में पढ़ते हैं पहला शेर मेरा अपना दिल पे करता मैं तुम्हें आखा वाह वाह ते वाह वाह ते हुण मेरी दात ते मेरी दुआ ओ थर की पहुंच गई हुण थानू मैं दुआ इस पूरे इलाके पूरे मुल्क को मैं लेके ते मेरे मचा हकीकत अली की बेटी जरूरत अली की बेटी आयत अली की बेटी बाप की जीनत अली की बेटी के जाफरी के पे लिख दे तफील सेहत वाली जिंदगी अता कर इस इनकार नहीं करिंदा अस के दे सकदे अस त लवण वाले हां तामील च करो भाई बकाए का कमरान भी हुसैन ते आलिया लिखा है लेकिन उता उसलूप थोड़ा यकीनन हर के दा अपना है उसकी में लिखा है जरा होर बुलंदी दा सफर करो ता रुए नमाज विलायत Oh
जियो भाई जियो। जिंदाबाद जिंदाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। चलो इरादा एक कलाम का आई लेकिन कैफियत ही ऐसी बना रही थी ने तो एक इससे कैफियत था मियां जी दो मुबारक है ने मालका दे घर दी भी ते बेटे दी भी मलज दी करने सलामत रहो ते फिर इज्जतदारी पर ये नस्ल से मुहिम रहे हो कट के जड़ी सतर पड़ी आई लहरा मेरे अंदर उठ गई लफ्ज कट के बाबा क्या कलाम बेखड़े कट के कहेंगे भी अबे तक जो गला बाकी है मियां जी खंजर बाकी कोई नहीं गला बाकी 9 लाख बाकी कोई नहीं गला बाकी है सादात मोमिनीन पूछो कौन सा गला किसका गला सानी तक हिम्मत करो चा आगे काम सोखो वैसी जे जिस्म काम पे बैठे हो कट के करेंगे जे भी अबे तक जो गला बाकी है कट के करेंगे जे भी अबे तक जो गला बाकी है बात बात न पड़ा ओ कट के खंजे से भी अबे तक जो गला बाकी है कट के खंजे से भी अबे तक जो गला बाकी है उसके सजदे की बदौलत इला चलो जिंदगी हमने इतनी कैफियत इमाल का देखकर मैं इतवारे तो यता मांग और मेरी पिनियो खेरा के किबला जरा मजा इस गल पे चाहो ना अल्लाह के घर सामने ते शबीर का घर भी मौजूद है गलाबा की कलमे च लफ्ज इलावी है लेकिन अगर एक बरी ते मेरा साथ दियो छा इलाहाबाद जे ते ला पहले सोनी बाबा कोई मोमेंट ते कोई कमिट नहीं फलाना इन बैठे है फलाना इन क्यों बैठे है ते फलाने दी दाद वधी ते फलाने दी छोटी क्यों ना इन चीजां दा मैं जिम्मेदारी नहीं मैं अपनी नौकरी दा जामेना जिथे जिथे मौजूद हो गलाबा की मियां जी इलाबा की और कलमे में इतना अर्ज किया है के ला पहले इलाबाद शेर एक कीमती तरीन मोती है कदर कर सकता है ता जड़ा ला कलमे ओता लुत्फ ली आई जड़ा ला हिस्ट्री एक मेरी पाक हस्ती कीता है जरा ओता मजा इच्छा आज बेटी का नाम नहीं
तलबे शबीर किलाबा की साफ ना बढ़ती पर रहता हूं मसाब शुरू करता पे आमी मत ख्याल आ गया कि जी मैं साके भाई शेर देता है तो टैक्स ले तो मंदर मेरे ज़हन से नक्शे तोफ किया पर रख लो तामी तेरा अली इमरान कसीदे दा बड़ा खूबसूरत नाम है उस आके मात भी देसे दा शेर है लो जनाब उमे असा मस्कीन छोटे बंदे है ना तो सोड़े पे बंदे हैं वरना हर की खैरात आपन खास है हर तर रंग ही अपने किसी नाल कोई तकाबुल ही नहीं कोई मैच मुकाबला ही नहीं मेरी करोड़ मजाल भाई पिंडी पटिया ले दिलां ते नक्श मनाला शेर कलाबा की इलाबा की उठाई फिर बरते रहे साहब आखे मात भी मज मज बैठे इन मात में देश से शेर माशारे जरा चंचत वास्ते लेना लगिया पया उसल अचानक अल्लाह की तरफू मातमी नू एक इनाम पे मिल गए तूने जे पीर की खाती जबाया तूने जे पीर की खाती जबाया खुद के बाद भी मातम का सिलाबा मैं पढ़ सकता हूँ जाकरी दुनिया का बहुत ही मुनफरिद नाम जिन्होंने असल जाकर खुद शौक नाल सुनदे हैं दिलाली जाकरी दई अलग सलामत रहे मसाइब चलो शुरू करता पे आमी लेकिन मियां जी दा दिल है कि फजाइल दे विच मसाइब बन गया है और ए जी मंजूरी कदी कदी बनती है कि लब्बा ते वाह वाह होवे अच्छा चलो चलो पढ़ दो भाई तूने जा पीर की खातिर जब आया एक सलवात पढ़ो चा एक सलवात पढ़ो चा चलो चूंकि टाइम थोड़ा आई बड़ी जल्दी से लिखने पहला शेर सलवाजे लिखो आई ये शेर जल्दी से लिखा गया है लेकिन अलग रहसी खैरात जो है अता होती पई है ता कजूसी बन दी है कमाल हुसैनियत दे बाद ये मौजू बन दई है हुसैन दे नाल ये मौजू बन दई है तो चलो दुआ तो सकरे सो ते पढ़ लेने आए
चलो पढ़ो जो भाई मियां जी वक्त में इया ही आग सकता कि दुनिया वालों अल्लाह वास्ते दसो भेरा अब्बास होवे ते भेण कह देणो शुरू नहीं घर का ही नहीं ते सामने बह के उस दौरे किबला गुलाम सिंह माछी मरहूम बाबा ठत्ती वाले बादशाह उन्होंने सामने बह के सुन रहा जो एक लफ्ज आखना ना कि वल आई साउंड वाले जिथे थोड़ा इको घटे सो सिंगल आवाज ताकि लफ्जा की सोनी तरसील हो इन्हें तक पहुंचन तो मैं सुचेंदा जावरी भाई कि पढ़ने वाले लफ्ज तो बड़ा सादा जी आख है वल आई ये लोग इतना मातम क्यों पे करें इतना गिरिया कुरला हटे क्यों है बाबा अख्तर शाह जी दरजात बुलंद होन पीर गुलजार बुखारी उन्होंने उस दौर दे हर जाकिर उन्होंने लिखे हुए मातमी डोड़े पढ़े ये भी एक मोरला ये तेरे मैं झोली च पा रहा कि वह जिमें जिमें शऊर अगे सफर किया तो वह जिमें बजुर्ग आख है कि वाकई बजैर तक सादा लफ्ज है वल लाई तौकीर शाह जी लेकिन ये मातम क्यों होंगे उंज नहीं वली जिमें टुरी आई वली अच्छा धी उजड़ के पेके बुए ते वल्ले अल्लाह ना करे ते वत सब तो ज्यादा अपने अंदर ते दुख फितरत बुजुर्ग फितरत ही ना अल्लाह पढ़ दिया ना ताकि अहले सुन्नत भी इन्हां बातां ते रो पौंदियां वली ते वत अली दी धी आई ते जाफर तैयार जे शहनशाह दी नूं आई ते वत वली ते दुख ज्यादा कहंदे नाल वंडावणे शुरू कीते तेरियां रोंदियां अखीं दी कसम लफ्ज उहा खलोता ई ते शायद इत्थां ई सलाम कौण वली कित्थां वली कीवें वली और दिल दे दर्द ओ कै नाल वंडे दी रही मिंबर दी कसम वली उजड़ के माजी आयो कबर ते गल लगी आए नियमा दे ओ बंदा अमीर है जड़ा जाकिर दिया मिन्नतां दी इंतजार च रहंदा है कि जाकिर मिन्नत करे ते मैं है करा ना बाबा जेड़े दौर ते असां जाकिर आए मिन्नतां दी लोड़ नहीं जिकर तड़पी ते हाय खुद क्यों ना निकले तू ससुस सोच रहे हो सो कि सैयद ते वादा कीता आई कि गाजी दे नाम ते फजाइल मुक्का है तो मैं सह बची शहादत बेशक नहीं लेकिन अलमा वाले दा कह ना कह रंगे च ओ जिक्रा सी पुछो कीवें मिंबर दी कसम ए वली उजड़ के माजी आयो कबर ते गल लगी ए आ लिया मारा हाथ बजा
आदि बैठी है मैं रब दे कोले बाजार डिठे वो तेरे पुत्र अबास दे बा ए ओदी मरफत अली खैरात ओने रोवो के गमे च ओबे पुत्र तो उमल बनीन दे मियां जी लेकिन सैन पे याद है मैं रब दे कोले बाजार डिठे चुप बैठे जरा सोचन तो सही के बाजार देखने वाली हाई कौन जैसे कद का फिरावा पता ना हो जैसे लेजे की ते प्यू सिकता रावे रो के पया दिए मैं रब दे कोले बाजार डिठे वो तेरे पुत्र इजाजत दिवाए सत पया दिए साल बराबर समय रैया बोल दीदा शराबी दे सैयद अल ज़ाकरीन शहनशाह फजल अहमद साहब कारी साहब जनाब मखदूम पीर सैयद नलैन अब्बास।